वही गाइज ये देख सकते हो, ये स्क्रू है ये इस कंप्रेसर का। तो अभी हम लोग स्क्रू मतलब फिटिंग कर रहे थे, तो ये देखो पिलर गेज है, तो ये देखो बिल्कुल लूज जा रही है। हम लोग 20 थाव या 25 थाव रखेंगे। ये देख रहे हो पूरा लूज जा रही है, 25 भी बिल्कुल ही लूज जा रही है देखो। तो भाई आप लोग कमेंट में बताना कि आप लोग कितना रखते हो, ठीक है। ये यार देख रहे हो फिर से खोलना पड़ेगा और इसके बाद फिर से लगाना पड़ेगा। यही यार मगज मारी रहती है यार, एक बार खोल लो एक बार लगाओ। तो आप लोग कमेंट में बताना, ठीक है भाई, कि आप लोग कितना थाव पे सेट करते हैं।